हाय गाइस, तो आज हम लोग करने वाला है एक पावर बैंक का अनबॉक्सिंग जिसका प्राइस है 1000 रुपीज़। ये पावर बैंक आता है क्रोमा की ओर से और ये पावर बैंक आप ले सकते हो फ्लिपकार्ट या अमेजोन से। इसमें आता है 2 यूएसबी केबल और ये पावर बैंक आता है 10,000 mAh की बैटरी के साथ। अभी तक वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर से कर देना। आप लोग जो है सिर्फ माँ की कसम देने वालों को भी लाइक करते हो, तो अभी तक मुझे भी लाइक कर दो यार, मैं तो माँ की कसम भी नहीं दे रहा हूँ। हम सिर्फ 100 लाइक्स का टारगेट रखे हैं, तो लाइक जरूर से कर देना। सो बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।